हेलो मिस्टर उत्कर्ष। उत्कर्ष जी, आपके लिए बनाया हूँ एक प्यार भरी शायरी स्टेटस। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। कि सुनहरा मौसम और हवा में नमी होगी, कि सुहाना मौसम और हवा में नमी होगी, आंसुओं की बहती नदी होगी। मिलना तो हम तब भी चाहेंगे आपसे, कि मिलना तो हम तब भी चाहेंगे आपसे, जब आपके पास वक्त और हमारे पास सांसों की कमी होगी। आई लव यू उत्कर्ष जी।